भाई दोस्तों, ये जगह आते ही ना शौकीनों की यादें ताज़ा हो जाती हैं। ये वाहिद वो रोड है जो हर किसी शौकीन के दिल को जाता है। ये देख सकते हैं, ये आ गई है पार्किंग। सही है, ये आ गया हमारे वीआईपी ब्लॉक्स सफ़ायर वगैरह। सही है। अभी तो फ़िलहाल मैं ना जा रहा हूँ वहाज भाई के फार्म पे छापा मारने। देखते हैं कि वो मिलते हैं नहीं मिलते। मिल गए तो वेल एंड गुड हो जाएगा, वरना उनके फार्म की कवरेज कर लेंगे हम। सही है दोस्तों, तो जुड़े रहिएगा, वीडियो लाजमी एंड तक देखिएगा, बड़ा मज़ा आने वाला है। सही है, फिर उनके फार्म पे जाके वीडियो वगैरह मैं कंटिन्यू करूँगा। ठीक है दोस्तों। भाई दोस्तों, फाइनली दोस्त कैटल फार्म पे मैं पहुंच गया हूँ। ये लिखा हुआ वहाज भाई का दोस्त कैटल फार्म। अब देखते हैं ये अंदर अवेलेबल होते हैं या नहीं होते। बाकी अल्लाह मालिक है, हमें ना सही है पता लग जाएगा कि ये अंदर हैं या नहीं है। फिर गाड़ी डायरेक्ट अंदर लेके जाएगा आपको भाई। इंशाल्लाह व्लॉग कंटिन्यू करेगा वहाज भाई के साथ। सही है, देखते हैं कि ये अंदर होते हैं या नहीं होते। सही है। आगे इनका बंदा पहले से बात करते हैं। भाई फाइनली वहाज भाई के फार्म पे पहुंच गए, लेकिन वहाज भाई अनफॉर्चुनेटली अवेलेबल नहीं है अभी फ़िलहाल ना। सही है, तो इन्होंने एक जानवर तो खोला हुआ है अभी। माशाल्लाह भाई, ये वहाज भाई का है। भाई वहाज भाई ने कोई नाम वाम रखा हुआ है इसका? अभी नाम नहीं रखा है इसका। माशाल्लाह, कब आया ये जानवर? टाइम हो गया इसको काफ़ी भाई, काफ़ी टाइम हो गया इस जानवर को। सही है भाई दोस्तों, व्लॉग पूरा एंड तक देखिएगा, बड़ा मज़ा आने वाला है। जानवर दिखाएंगे वहाज भाई के आपको ना तमाम। बस ये है कि वहाज भाई से मुलाकात हो नहीं सकी, लेकिन उनके फार्म पर मैं आ गया हूँ। सही है, तो चलते हैं अंदर बिस्मिल्लाह पढ़ के और दिखाते हैं आपको इनका शौक़, इनका फार्म वगैरह पूरा। चलिए भाई, यहाँ से चलते हैं अंदर। बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह, कलेक्शन सारा अपना है या पलाई पर भी रखा है वहाज भाई ने कुछ? पलाई पर भी है। माशाल्लाह भाई, ज़बरदस्त यार। आज तक मैंने सिर्फ ना इन्हें ना टीवी में देखा था, व्लॉग में, मोबाइल में। आज फर्स्ट टाइम मैं इनके फार्म पर आया। मेरी कल बात हुई थी, लेकिन ये अवेलेबल नहीं हुए अभी ना, मिल जाते मज़ा आ जाता। चले भाई दोस्तों, वीडियो एंड तक जरूर लाजमी देखिएगा। ठीक है, पहुंच गए वहाज भाई के पास, जो लेजेंड है कैटल इंडस्ट्री के, जिन्होंने लोगों को सिखाया है व्लॉगिंग करना। तो ये सब जानते हैं। 2018 से मैं वहाज भाई के व्लॉग देख रहा हूँ। सही है, ये नहीं कि नया नया देखना शुरू, 2018 से मैं व्लॉग देख रहा हूँ और आज चल रहा है 2025, वो भी एंड पर है, दिसंबर चल रहा है, 2025 का दिसंबर। सही है, तो ये आ गए इनके जानवर कुछ। ये है कि भाई कुछ शायद हाइड वाइड करे हुए, लेकिन मैं कम ही दिखाऊंगा जानवर आपको, पूरे एक साथ नहीं दिखाऊंगा। माशाल्लाह, अभी तो सिंग बने हुए इनके यार। ये बड़ा प्यारा खूबसूरत सा जानवर है। अभी फ़िलहाल सिंग विंग की तैयार बने हैं इनके। ये इनके दोस्त का कलर नहीं नहीं, इनके दोस्त का कलर है। हाँ, अच्छा, मसला नहीं है। अच्छा अच्छा, वो सही है, कोई मसले की बात नहीं है उसमें। चलो भाई, बहरहाल ये मना कर रहे हैं कि अभी व्लॉग वगैरह जो है ना आप वायरल वगैरह नहीं करना है, क्योंकि वहाज भाई के सामने कोई बना ले तो मसला नहीं है, लेकिन उनके गैर मौजूदगी में कोई ना बनाए। फ़िलहाल मैंने थोड़ा बहुत तो शूट कर लिया है। बाकी इनका बकरा आपको दिखाता हूँ। ये खड़ा इनका अल्टर बकरा, अल्टर बकरा इनका खड़ा है इधर भाई। माशाल्लाह, अरे घुंघरू उतारे नहीं तुम्हारे हैं? बकरा ब्रीडर है भाई ये इनका। हाँ, तोड़ दो बताया था उन्होंने व्लॉग में कि ये वैसे ही वहाँ डंडा दरवाज़ा इसका ख़राब हो चुका है भाई। तोड़ दो, तुम ऐसा करो, फुल रगड़ दो। अरे ऐसी की तैसी, उसने पूरा बांस ही उठा लिया भाई। माशा, बहुत नो डाउट भाई, बकरा बहुत आउट क्लास है यार ये, नो डाउट। नहीं करा, तोड़ेगा क्या। बहरहाल भाई, आज वहाज भाई के लिए डे निकाला था हमने। सही है, कुछ जानवर वहाज भाई ने शायद ना हाइट करे हुए। बहरहाल हम उनकी तरफ, जानवरों की तरफ नहीं जाएंगे। जो एक दो जानवर आपने देख लिए। बाकी इंशाल्लाह जब वहाज भाई होंगे तो उनके साथ तफसीली सी व्लॉग वगैरह हम शूट करेंगे। सही है, बकरा जो वहाज भाई ने बताया था ना कि बकरा वो दरवाज़ा बकरों का सेक्शन का गलत बना है, दोबारा मोटे बाँस का बनवाऊँगा। वो मैं भी देख रहा हूँ, बकरे ने पूरा हिला दिया उनका बाँस, वो दरवाज़ा, सॉरी बाँस होगा ना, पतले बाँस वाला लगाया हुआ है अभी फ़िलहाल, तो उस चक्कर में बकरे ने पूरा ही हिला दिया है। 2 बकरियाँ छोड़ी हुई हैं, वहाँ भी जानवर कुछ बंधे हुए वहाज भाई के, शायद हाइड वाइड करे हुए, तो उस चक्कर में मैं चाह नहीं रहा दिखाना। बहरहाल सही, अच्छी बात नहीं है भाई किसी की गैर मौजूदगी बिना इजाज़त के ना, अच्छी बात नहीं है भाई उसके जानवर को दिखा देना, पब्लिकली कर देना। जो मैंने एक दो दिखा दिया वो मेरे जहन में नहीं रहा। बहरहाल ये है कि भाई ने मुझे बोला यार ख्याल करना, वायरल वगैरह नहीं करना, इस चक्कर में मैंने
मैं बाहर आके खड़ा हो गया, मैंने कहा चलो इनका फार्म वगैरह देख लेते हैं, सही है। क्योंकि भाई अच्छी बात नहीं है, उसने हाइट करा हुआ है, भाज भाई ने इज़्ज़त दी है, मेरी बात हुई थी तो उन्होंने आ गया भाई आप देख लें फार्म वगैरह, हमारा कोई इशू नहीं है। लेकिन अब ये नाइंसाफ़ी हो जाएगी उनके साथ ना कि उनके फार्म के जानवर वगैरह जो भी है ना मैंने आउट कर दिए, वायरल कर दिए। बहरहाल फार्म का एक रिव्यू देते हैं आपको ना अच्छी तरह, जो घासें वगैरह भाज भाई ने उगाई हैं ना वो भी दिखा देते हैं आप लोगों को। यहाँ रैंप वगैरह ही बनाया हुआ है भाज भाई ने, रैंप वगैरह ही बनाया हुआ है। ये घासें जिनका बहुत सुना है सबने वीडियो वगैरह में, तो आज मैं भी अपने उसमें दिखा रहा हूँ। ये ठीक घासें वगैरह अच्छी हो गई यार काफ़ी ना। इन्होंने बाउंड्री बनाई थी, बाउंड्री लगता है ख़त्म हो गई है, सही है। जानवरों की यार बाउंड्री की इन्होंने केयर नहीं करी उस चक्कर में। ये पानी की खुली यार, यहाँ पानी जमा हुआ था जो भाज भाई ने थोड़ा तोड़ बोड़ के निकाला था, ये नाली बनाई हुई पानी वगैरह की भाई, सही है भाई। दोस्तों ये पानी पिला रहे थे जानवर को, दूर से ही दिखा दूँ, करीब जाना मुनासिब नहीं है, अच्छी बात नहीं है भाई। तो बहरहाल भाई आज का व्लॉग ये था कि भाज भाई के फार्म पे छापा मारा है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली भाज भाई हमें मिले नहीं। फ़ोन पे बात हुई, उसके बंदे ने पहले कहा कि भाई बात करा दो यार, ऐसे अलाउ नहीं है किसी को, मैंने बात कराई है। तो भाज भाई से उससे बात हुई, भाज भाई ने कहा जो भी हैं अंदर जाने दो, कोई इशू की बात नहीं। मैंने उनसे कल ही व्हाट्सएप वगैरह में मेरी उनसे बात हुई थी, तो आज ये है कि पहुँच गया मैं उनके फार्म ना, सही है। अदरवाइज़ वरना भाई काफ़ी मैं उसमें आ रहा था, मैंने यार भाज भाई कैसा मूड हो क्या हो। बहरहाल चलो चलते हैं, देखते हैं, मुलाकात करते हैं भाज भाई से। भाज भाई को हर जगह तो देखा है, मंडी हो गई, लालू के 10 नंबर मार्केट हो गई, भाज भाई से काफ़ी मुलाकातें हुई हैं, लेकिन फार्म पे पहली बार मुलाकात करनी थी, लेकिन वो अवेलेबल नहीं हुए। बहरहाल बंदे को भाई और भी काम होते हैं, 100 काम होते हैं, निकले हुए होंगे वो कहीं ना कहीं अपने काम से, तो इस चक्कर में मुझे मिल नहीं सके। लेकिन यार माशाल्लाह अच्छा बड़ा फार्म है भाज भाई का, शुरुआत हुई है, कहते हैं ना लाला शुरुआत हो चुकी है, अभी तो मार्केट में कदम रखा है। भाज भाई ने माशाल्लाह व्लॉगिंग से लेकर यूट्यूबर से लेकर इस वक्त फार्म भी अल्हम्दुलिल्लाह अपना कर लिया। ये इनके मैं रैंप पे चढ़ी हूँ, यहाँ बनाता हूँ, फार्म भी अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने अपना कर लिया है, सही है। अब बहरहाल ये है कि स्टेप लिया है, इंशाल्लाह अल्लाह भाज भाई को कामयाब करे, सही है। दोस्तों चैनल पे नए हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लिएगा। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, सोच रहा हूँ वीडियो यहाँ स्टॉप कर दूँ, सही है। 7 या 8 मिनट की वीडियो हो गई है। ये भाई फ़िलहाल इन्हें पानी शानी पिला रहे हैं अभी, सही है। पलाई भाज भाई की अच्छी है यार, सही है। नो डाउट बंदे ने पहली बार इसमें कदम रखा है, सही है। ये ना हो, ये नहीं है कि किसी से सीखा हो, पहले कहीं किसी फार्म पे जाकर बैठे हो, सुबह शाम वहाँ टाइम दिया हो, ऐसा नहीं है भाई। और भाज भाई वो बंदा है जो चीज़ खिला रहा होता है ना, उसकी ईच एंड एवरीथिंग, प्रोटीन कितना है, फैट कितना है, एक एक चीज़ हमें बताता है, सही है। एक भाज भाई हो गए और एक हसबी कैटल फार्म के शाहजहान भाई हो गए, ये दोनों लगता है कैटल इंडस्ट्री में वो बंदे हैं जो कोई चीज़ छुपाते नहीं हैं, सही है। हर चीज़ दुनिया से शेयर करते हैं, हर चीज़ दुनिया को बताते हैं कि भाई हम ये खिलाया है, इसमें इतना ये चीज़ है, इसमें इतनी ये चीज़ है, सही है। तो बहरहाल आज का व्लॉग यही था, सही है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग के अंदर, तब तक के लिए अपने भाई को इजाज़त दें, सही है। अल्लाह हाफिज़ भाई। दोस्तों भाज भाई के फार्म से मैं निकल गया हूँ, घर की तरफ जा रहा हूँ अपने। मुझे थोड़ा व्लॉग वगैरह शूट करना था, लेकिन मालूम नहीं था भाज भाई ने कुछ जानवर हाइट किए में। बहरहाल फ़िलहाल मैंने जानवरों की तो वीडियो इतनी बनाई नहीं, सही है। भाज भाई से फ़ोन पे बात हुई है, क्योंकि मुझे एक जानवर इनका पसंद था ब्लैक कलर का ना, सही है, विदाउट नकील वाला, जो सबसे इधर वाले खाते में से पहले नंबर जहाँ वंडा रखते हैं उसकी तरफ बना हुआ है वो। तो फ़िलहाल वो देख लिया है, वीडियो शूट कर लिया, अब उसमें मशवरा करेंगे, फिर बाद में उसका भाज भाई से बातचीत करके पैसे वैसों में तय वय करके फिर जवाब देंगे उनका, सही है। जो भी होगा आप लोग जुड़े रहिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दिएगा, ठीक है दोस्तों। फिर मिलते हैं शायद नेक्स्ट व्लॉग के अंदर, ठीक है। अब अपनी तरफ देख लें, मैं घर की तरफ रवा दबाऊँ, सही है। तो मुलाकात करते हैं फिर आपसे बाद में किसी और व्लॉग पर, तब तक के लिए अपने भाई को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।